Hey everyone, my name is Clad and you are watching SMC International YouTube channel. अभी हाल ही में क्या हुआ, मुझे एक इंसान का मैसेज आया इंस्टा पे, वो कह रहा था कि क्लैड सर एक पीसी खरीदना है, बजट कॉन्शियस हूँ, एंड ही वाज लुकिंग वेरी कंफ्यूज। और उस कंफ्यूजन से मुझे बड़ी प्रॉब्लम है, बिकॉज जब भी आप पीसी खरीदते हो, बेचने वाला शायद आपको इतना समझाता नहीं है, और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ली मैंने कि भाई तू चिंता मत कर, तू बस नेहरू प्लेस एसएमसी इंटरनेशनल पे आ जा, बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी। उस बजट में मैं तुझे बेस्ट गेमिंग पीसी दिलाऊंगा। उस इंसान का नाम निशांत है और किसी भी सेकंड वो हमारे साथ यहाँ पे आउटलेट पे जुड़ने वाले हैं। हाँ निशांत, हे क्रैड, सो रेडी है? रेडी हैं? फुल एक्साइटेड? बढ़िया। आज भाई की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तेरे बजट में तुझे तेरा ड्रीम पीसी मैं दिलाऊंगा, ठीक है? सो सीधा एसएमसी में चलते हैं। गो एसएमसी, गो एसएमसी, लेट्स गो। बजट कितना है पता नहीं, अराउंड 80,000। 80,000। गेम कौन सी लेंगे? मैं एपेक्स लेजेंड, CS:GO और GTA 5। प्रोसेसर तो 3600 बनता है, ग्राफिक इंक्लूसिव गेम्स है तो 2060 सुपर से काम चलाना पड़ेगा, ठीक है? चल प्राइसिंग लेते हैं। सर 3600 और 2060 की प्राइसिंग बताओ। प्राइसिंग सर आप शेखर से ले लीजिए। तुम लोग गलत जगह हो, यू विल हैव टू फाइंड गुरमीत पाजी। ये गुरमीत पाजी को कहाँ ढूंढूं? A few moments later. Get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. आप बोलो भाई क्या चाहिए इस कम में? गेमिंग पीसी बनाना पड़ेगा। 80,000 का बजट है हमारा। 80,000 गेमिंग और स्ट्रीमिंग दोनों। सही है। 3600 का V450 टॉमहॉक परफेक्ट। 16 GB रैम मेरे हिसाब से जरूरी है। 16 GB तो होनी चाहिए, और अभी साइबरपंक वगैरह गेम्स आएंगी तो चलेगा जरूर। NVMe चाहिए तुझे, 512 दिलाइए। ट्रस्ट मी, तू अभी बोलेगा कि ज्यादा है, बट बाद में तुझे सही में काम आएगा। 8 TB हार्ड डिस्क तेरे कंटेंट के लिए, स्टोरेज के लिए, ठीक है? ग्राफिक कार्ड में RTX 2060 है, मेरे हिसाब से इकोनॉमिकल कार्ड है, बेस्ट। पावर सप्लाई है 550 की, मोर देन इनफ। ओवरक्लॉकिंग तो नहीं करेगा ना तू? बहुत बढ़िया। और कैबिनेट में MT521, सिंपल स्लीक क्लासिक। टोटल 80,000 है। अब तुझे वो मैकेनिकल कीबोर्ड और माउस भी चाहिए था, चल वो मेरी तरफ से डिस्काउंट है। एसएमसी हम गेमर्स के लिए बने हैं ब्रो, ठीक है? चल हम तेरा हार्डवेयर लेते हैं, इसकी बिलिंग कराते हैं और फिर चालू करते हैं। लेट्स गो। तो भाई जिसका इंतजार था इतनी देर से, काफ़ी टाइम लगाया हमने, फाइनली निशांत का पीसी रेडी हो चुका है। चल पहला बूट तेरी तरफ से हो जाए, बटन दबा और देखते हैं क्या होगा। ओ ये पीसी कैसा लगा? बहुत बढ़िया यार। तो एक्साइटेड है? बहुत ज़्यादा। घर जाते ही एपेक्स लेजेंड डाउनलोड होगी इसमें, और 24 घंटे चलेगी भाई। 24 घंटे नहीं, थोड़ा ध्यान रखना। सो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। आज हमने एक यंग गेमर की इच्छा पूरी करी, उसके बजट में उसके लिए परफेक्ट पीसी रेडी करके दिया। सो आज के बस इतना ही। इसी वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए ऐसे ही बजट में या कैसा भी ड्रीम पीसी रेडी करना है, तो भाई आपको कुछ खास नहीं करना, एसएमसी इंटरनेशनल की साइट पे जाइए, अपने लिए अपना ड्रीम पीसी बनाइए, और हम हैं आपकी खिदमत में आपका ड्रीम पीसी बनाने के लिए।